ਨੈਸ਼ਨਲ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹਰ ਖਬਰ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਦੇਖਣ ਲਈ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਤੇ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲੋ ਤਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਕਿਉਂਕਿ ਤੇਰੀ ਵੋਟ ਕੈਨਸਲ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵਜਾ ਬਤਾਓ ਮੇਰੀ ਵੋਟ ਕੈਨਸਲ ਕਿਉਂ ਆ ਤਾਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਕੋ ਫੋਲਡ ਐਸੇ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਆਪਨੇ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਬੋਲਾ ਕਿ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸਨੇ ਤਾਂ ਬੋਲਦੇ ਕਿ ਇਹ ਸੀਕ੍ਰੇਸੀ ਲੀਕ ਹੋ ਗਈ तो मैंने एआरओ मैडम और आरओ जी को पूछा कि आप बताओ कि मैंने कौन से कैंडिडेट को अगर सीक्रेसी लीक हो गई तो मैंने किसके आगे एक नंबर डाला तो उनके पास कोई जवाब नहीं है वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है अंदर वीडियो रिकॉर्डिंग दो तीन बार उसको जूम करके देख लिया तो कहीं भी सीक्रेसी लीक करने की बात नहीं है तो ब्रह्मिंद्रा जी जो कांग्रेस के कैबिनेट वजीर हैं तो वो बोलते हैं इसकी वोट कैंसिल हुक्म जारी कर रहे हैं ऑर्डर दे रहे हैं तो मैंने पूछा मिंद्रा जी आप ऑर्डर देने वाले कौन होते हैं ये एआरओ और आरओ बैठे हैं तो उसके पीछे बजाय ये जो मैडम एआरओ सेक्रेटरी ऑफ पंजाब विधानसभा तो मैंने इलेक्शन कमीशन को इसकी एक कम्प्लेन्ट फाइल की थी कि इसको एज ए आर मत लगाया जाए क्योंकि इसके ताजा ताजा फ्रेशली इसके ऊपर 420 का एक एफआईआर दर्ज किया चंडीगढ़ पुलिस ने तो ये फेयर इलेक्शन नहीं करा सकेगी तो उसकी मैं ये समझता हूं कि उसके लिए ये कम्प्लेन्ट डालने की वजह मेरे को वोट डालने की धमकी ये सजा के रूप में लोग दे रहे हैं मतलब कि किसी ब्यूरोक्रेट की कोई अगर सही बात बोले तो वो कम्प्लेन्ट मतन की करे डिक्टेटरशिप है इन लोगों को